एक हट्टा कट्टा किसान अपने खेत में काम कर रहा था। अचानक उसे खेत में एक चमकता हुआ सिक्का दिखाई देता है। किसान खुश होकर सोचता है, आज तो किस्मत खुल गई। वह सिक्का उठाता है, लेकिन तभी पास में बैठा एक तोता बोलता है, अरे वो मेरा सिक्का है। किसान हैरान होकर पूछता है, तोता और सिक्का? तोता हंसकर कहता है, मैंने ही गिराया था। ऑनलाइन शॉपिंग करते समय फिर किसान कैमरे की तरफ देखकर बोलता है, लगता है अब तोते भी डिजिटल हो गए।